अगर सब्जी में नमक न हो और चाय में चीनी न हो तो कोई टेस्ट नहीं आता है। जस्ट ऐसा ही होता है हमारे वीडियो के साथ। कई लोग वीडियो तो अच्छा एडिट करते हैं बट कोई साउंड इफेक्ट यूज नहीं करते हैं। जस्ट इसके अपोजिट कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो वीडियो भले ही अच्छी एडिट नहीं कर पाते हैं पर वो साउंड इफेक्ट प्रॉपर यूज करते हैं जिससे उसका वीडियो इंगेजिंग लगने लगता है। फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे सामने ये 2 वीडियो हैं, एक एक करके प्ले करता हूँ और हाँ सच बताना कि कौन सा वीडियो ज्यादा अच्छा है। YouTube क्रिएटर तो बहुत है लेकिन अलगुरो इतना फेमस क्यों है? आखिर क्यों उसके 2 महीने में 50,000 सब्सक्राइबर और 1 साल में 3 लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हुए? थंबनेल यूट्यूब का एक ऐसा फीचर जो किसी भी वीडियो को जीरो से हीरो बनाने की पावर रखता है। ये वीडियो मेन टेक कैटेगरी चैनल्स के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है और सेम टेक्निक अदर कैटेगरी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जैसे इंटरटेनमेंट, पॉडकास्ट, सॉन्ग, व्लॉग्स, etc। तो आपने दोनों ही वीडियो देख लिया होगा और मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि आपको दूसरा वीडियो ही पसंद आया होगा क्योंकि इसमें अच्छे साउंड इफेक्ट के साथ अच्छे मोशन बैकग्राउंड का यूज किया गया है। पर YT डिकोडर हमें तो पता ही नहीं कि ये मोशन बैकग्राउंड और साउंड इफेक्ट्स कहाँ मिलते हैं। तो डोंट वरी, आज मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि ये मोशन बैकग्राउंड, साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री में कहाँ मिलते हैं और इनको कैसे यूज करते हैं। तो सबसे पहले मोशन बैकग्राउंड के लिए तुम YouTube पर जाना और सर्च करना मोशन बैकग्राउंड। फिर तुम्हारे सामने बहुत सारे मोशन बैकग्राउंड आ जाएंगे। पर क्या हम कोई भी यूज कर सकते हैं? तो नहीं, वीडियो को यूज करने से पहले ये देख लेना है कि वीडियो नो कॉपीराइट होना चाहिए। ये जस्ट तुम टाइटल से पता कर सकते हो। जस्ट लाइक ये फ्री फुटेज लिखा है और अगर तुम इस पर क्लिक करोगे तो तुम्हें 1-2 नहीं बल्कि पूरे 141 मोशन बैकग्राउंड मिलेंगे। और अगर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो इसमें तुमको 100 बैकग्राउंड मिल जाएंगे। इस प्रकार तुम अनलिमिटेड मोशन बैकग्राउंड को डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। और एक बात, अगर मैं चाहता तो तुम्हें ये बैकग्राउंड गूगल ड्राइव पर भी दे सकता था पर उसमें मैं आपको केवल लिमिटेड बैकग्राउंड दे सकता था। फिर मैंने सोचा आपको क्यों ना डाउनलोड करने का तरीका ही बता दिया जाए। इससे तुम अनलिमिटेड बैकग्राउंड को डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। नाउ अब बारी है साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करने की। नाउ अब हम सीखेंगे साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करना है। साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए मोशन बैकग्राउंड की तरह ही YouTube पर आ जाना है। बट यहाँ पर ध्यान देना है कि केवल हमें साउंड इफेक्ट नहीं सर्च करना है क्योंकि केवल साउंड इफेक्ट सर्च करने पर जो साउंड इफेक्ट आएंगे वो बहुत ही बुरे होते हैं, मतलब उनका कोई यूज ही नहीं करता है। इसलिए तुम्हें ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए सर्च करना है वूज साउंड इफेक्ट। जब तुम वूज साउंड इफेक्ट सर्च करोगे तो तुम्हारे सामने जो साउंड इफेक्ट आएंगे वो बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग पर रहते हैं। फिर तुम्हें इनमें से कोई सा भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लेना है। सो डाउनलोड करने तक तो हमारा काम कंप्लीट हो गया। अब बात आती है कि इनको यूज कैसे करना है। तो इन्हें यूज करने के लिए तुम अपने एडिटिंग ऐप को ओपन कर लेना। ये मैटर नहीं करता कि तुम कौन सा एप्लीकेशन यूज करते हो, ये एकदम बेसिक है, सब में हो जाएगा। तो मोशन बैकग्राउंड और साउंड इफेक्ट को यूज करने के लिए मैं इस क्लिप का यूज करूंगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं YT डिकोडर और आज मैं आपको बताऊंगा कि YouTube पर ग्रो कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो एडिट करने के लिए सबसे पहले हम अपने एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, उसके बाद न्यू पर क्लिक कर देंगे और फिर यहाँ से हम कोई सा भी बैकग्राउंड एक सेलेक्ट कर लेंगे। लाइक हमारे पास ये बहुत सारे हैं जिसमें से हमने ये वाला सेलेक्ट कर लिया। अब तुम देख रहे होगे कि ये जो बैकग्राउंड है इसका फॉर्मेट थोड़ा उल्टा है, तो इसको हम कुछ इस प्रकार से सही कर देंगे। अब हम देख पा रहे हैं कि हमारा जो वीडियो है वो प्रॉपर सही तरीके से आ गया है। अब हमें दूसरा काम करना है कि हमें बैकग्राउंड म्यूजिक को ऐड करना है। एक तो हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं, दूसरा हमारे पास तो वीडियो के फॉर्मेट में है इसलिए हम यहाँ से नहीं करके PIP लेयर पर जा कर के यहाँ से क्लिक करके अपना वीडियो सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद इस वीडियो की ओपेसिटी को हम कम कर देंगे क्योंकि ये ऊपर आ गया है। अब इसकी ओपेसिटी को हम कम करने के लिए ब्लेंड ऑप्शन पर जाएंगे। ब्लेंड ऑप्शन से इसको हम बिल्कुल 0 कर देंगे। अब तुम देख पा रहे होगे कि ये पूरी तरीके से गायब हो गया है। फिलहाल यहाँ तक तो सारी चीज़ें ठीक हैं पर इस क्लिप को हम पहले बराबर करेंगे, उसके बाद हम अपनी वॉइस को एक बार सुनेंगे और उसके बाद ही एडिट करेंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूँ YT डिकोडर और आज मैं आपको बताऊंगा कि YouTube पर ग्रो कैसे कर सकते हैं। तो अब हम अपनी वॉइस के अकॉर्डिंग इसे एडिट करने की कोशिश करते हैं। हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आपको पता है कि हमने सबसे पहले कहा था कि हेलो दोस्तों, तो अब हम यहाँ से एक ऐसी क्लिप लेंगे जो रिप्रेजेंट कर रही होगी हेलो। तो सबसे पहले हम अपनी इमेज को ढूंढ लेते हैं। तो ये इमेज हमको मिल गई। अब इसको हम रिसाइज करके अपनी जगह पर एडजस्ट कर देंगे जहाँ पर हमें लगे कि हाँ ठीक लगेगी देखने में।
क्लिप लगने के बाद एक बार सुनते हैं। हेलो दोस्तों। वेल हमारी इमेज प्रॉपर लग चुकी है। अब हम एनिमेशन में जा कर के इसे एनिमेट करते हैं, मतलब इसमें कुछ इफ़ेक्ट्स देते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं, अपने अकॉर्डिंग तुम कोई भी चूज कर लेना। लाइक मेरा तो यही फेवरेट है। अब इसके हम ड्यूरेशन को सही करके इसे लगा देते हैं। अब हम एक दो बार प्ले करके देखेंगे कि ये हमारी वॉइस के अकॉर्डिंग लगी भी है या नहीं। हेलो दोस्तों। यहाँ पर हमारी क्लिप थोड़ा सा आगे पीछे है, पहले हम इसे एडजस्ट करते हैं। हेलो दोस्तों। वेल अब हमारी इमेज एकदम प्रॉपर लग गई है। अब हम एक्स्ट्रा पार्ट को ट्रिम कर देंगे। एक चीज़ और, हमने आपको बता दिया है कि कैसे हम क्लिप को ऐड करते हैं, उसे एनिमेट करते हैं। अब आगे वीडियो में मैं वॉइस को सुनूंगा और उसे एडिट करूंगा, बट मैं अब एक्सप्लेन नहीं करूंगा। आपको देखना है मैं कैसे कर रहा हूं, आपको बस वैसे ही ट्राई करना है। क्योंकि मैं मानता हूं कि जब तक एडिटिंग तुम ट्राई नहीं करोगे, कितने भी वीडियो देख लो तुम नहीं सीख पाओगे। इसलिए मुझे देखकर बस तुम ऐसा करने की ट्राई करो, फिर तुम कब एडिटिंग सीख जाओगे तुम्हें पता ही नहीं लगेगा।
हेलो दोस्तों, मैं हूं YT डिकोडर और आज मैं आपको बताऊंगा कि YouTube पर ग्रो कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना और अपना एक प्यारा सा कमेंट लिख देना।